सो हेलो गाइस, कैसे आप सब। बहुत बहुत स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल आयुष ठाकुर में। जैसा कि आप लोग जान रहे हैं कि हम लोग अभी आए हुए भभुआ, तो अभी हम लोग आए हुए ऊपर, अभी पहाड़ों पे जा रहे हैं। तो अभी हम लोग पहाड़ों पे जा रहे हैं। इसी बीच में पहाड़ मतलब थोड़ा सा जो हम लोग जा रहे हैं ऊपर तेल्हार कुंड, उससे थोड़ा सा पहले एक धरती माता का मंदिर है, तो हम लोग दर्शन करना है। एक्चुअली मैंने किया, मुझे शूज खोलना पड़ेगा। वेलकम टू माई ब्लॉग, लेट्स स्टार्ट। तो अभी हम लोग ऊपर जा रहे हैं, जैसा कि आप देख सकते हैं, और फिर चलिए बाकी का नज़ारा।